السلام علیکم، مائی نیم جاوید اقبال ایوان. پوائنٹ آف سیل کی سیریز میں آپ لوگوں کو ویلکم کرتا ہوں. پوائنٹ آف سیل جس میں ہم انوینٹری اینڈ سیلس کے اپلیکیشن بنا رہے ہیں، ون فارم پہ ڈیسک ٹاپ اپلیکیشن بنا رہے ہیں، اس میں میں اسٹاک تک لاسٹ ٹریننگ میں آپ کو کرا چکا ہوں، اسٹاک بھی کرا چکا ہوں اور اس کو اسٹاک کو ہم نے اپڈیٹ اسٹاک بھی کر چکے ہیں. آج کی ٹریننگ میں آپ لوگوں کو سیل کرنا سکھاؤں گا کہ ہم سیل کا جب فارم بنائیں گے تو اس کے اندر کیسے پروگرامنگ ہوتی ہے، کس طریقے سے کام ہوتا ہے، وہ آج آپ لوگوں کو میں سکھاؤں گا اس ٹریننگ میں. اب دیکھیں، جیسے ہمارے پاس یہ سیلس کا فارم ہے، اس سیل کے فارم میں ہمارے پاس جو ہے وہ میں نے دونوں آپشن رکھے کہ میں بار کوڈ کے تھرو بھی ہوگا تو بار کوڈ کے تھرو بھی ہم اس کو جو ہے وہ یوزر اس کو یوز کر سکتا ہے، اور اگر بار کوڈ نہیں ہے یا پھر مینولی یوز کرنا چاہتا ہے تو دین اس صورت میں بھی اس کو جو ہے وہ یوز کر سکتا ہے یوزر. تو دونوں چیزیں ہم اس میں رکھیں گے، دونوں طریقے سے کام ہوتا ہے. تو میں پہلے آپ کو اس کو رن کر کے دکھا دیتا ہوں کہ اپلیکیشن کس طرح سے کام کرے گی. تو اس کو لیٹس اسٹارٹ کرتے ہیں. اب دیکھیں، میں نے آپ لوگوں کو پہلے جب اس کی میں نے پہلی ریکارڈنگ کی تھی جس میں میں نے آپ لوگوں کو اس کا ڈیٹا بیس کا اسٹرکچر بتایا تھا، وہاں دیکھیں میں نے آپ لوگوں کو اس کو سمجھایا تھا کہ میں نے اس میں ایک ٹیمپ سیل کے نام سے ایک ٹیبل رکھا ہے، ٹیمپ سیل کا ٹیبل جس میں ٹیمپریری سیل ہوگی. اور اس کے بعد میں نے آپ کو کہا تھا کہ میں پہلے ٹیمپریری سیل میں ریکارڈ انسرٹ ڈالوں گا، انسرٹ کروں گا، اور پھر جیسے ہی وہ کنفرم کا بٹن پریس کرے گا یہ والا، تو دین اس صورت میں میں یہ اماؤنٹ جو ہے وہ سیل کے ٹیبل میں پاس کروں گا. اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیے، نارملی ایسا ہوتا ہے کہ جیسے ہم کسی سپر مارکیٹ میں جاتے ہیں، آپ نے ایک ٹرالی لے کے، یوزر جا رہا ہے اور کلائنٹ جا رہا ہے ٹرالی لے کے، اور وہ کیش کاؤنٹر پہ جا رہا ہے، وہ ون بائی ون بار کوڈ لگاتے جاتے ہیں کہ اماؤنٹ جنریٹ ہوتی ہے. اگر وہ فور ایگزامپل اماؤنٹ جنریٹ ہو رہی ہے، وہ اس کے پاس اماؤنٹ نہیں ہے، وہ اماؤنٹ کم ہے اس کے پاس، تو کہتا ہے یار میرے پاس کم ہے، ایسا کرو یہ پروڈکٹس میری ہٹا دو. تو اگر وہ پروڈکٹ ہٹا دے گا کہے گا، تو اگر میں سیل میں کر دوں گا تو سیل میں جیسے ہوتا ہے کہ ہوتا کیا ہے کہ سیل کے ٹیبل میں جب جاتا ہے تو ساتھ میں انوینٹری میں جاتا ہے، اور وہاں پہ اس کی کوانٹٹی بھی مائنس ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ سیل میں اس کی انٹری ہوتی ہے. اگر میں وہاں سے اس کو ریٹرن کرتا ہوں تو پھر کیا ہوگا کہ مجھے وہاں پہ کوانٹٹی بھی پلس کرنی پڑے گی، پھر سیل میں سے جا کے اس کو ریمو بھی کرنا پڑے گا، اس میں ڈیٹا کانفلکٹ ہونے کا بھی خطرہ ہوتا ہے ہمارے پاس. تو دین اس صورت میں ایز اے سیف سائڈ میں نے میری یہ سوچ ہے کہ بھائی میں جو ہے وہ ٹیمپریری ٹیبل بناؤں گا، اس ٹیمپریری ٹیبل کے اندر پہلے ریکارڈ رکھیں گے، اور جب وہ فائنل پیمنٹ دے دے گا تو پھر وہ کنفرم کا بٹن پریس کرے گا، تو وہ بھی ڈیٹا ٹیمپریری ٹیبل سے نکلے گا، اور وہاں سے میں اس کو اٹھاؤں گا اور جا کے میں سیل کے ٹیبل کے اندر جا کے اس کو انسرٹ کرا دوں گا، اور پھر ٹیمپریری ٹیبل کو وہاں سے خالی کر دیں گے، ایم ٹی کر دیں گے. تو جو پہلا پروسیس ہے وہ ہمارا ٹیمپریری ٹیبل سیل کے اندر پاس کرنا ہے. اب آ جاتے ہیں، اب اگر میں بار کوڈ، جب دیکھیں میرے سے دو آپشن ہیں، ہم بار کوڈ کے تھرو بھی کر سکتے ہیں اس کو، اور ساتھ میں جو ہے وہ آئٹم نیم پہ کر سکتے ہیں. میں پہلے دونوں آپ کو چلا کے دکھاتا ہوں. اب یہ ٹیبل ہمارے پاس ہے، اب جیسے اس میں میرے پاس ایک اسٹاک کا ٹیبل ہے، اسٹاک کا ٹیبل سے میں ایک بار کوڈ نمبر اٹھاؤں گا، فار ایگزامپل یہ آئٹم ہے جس میں کوانٹٹی اس کی 14 ہے، میں اس کو اٹھاتا ہوں. تو یہاں سے میں اس بار کوڈ نمبر کا کاپی کرتا ہوں، اور کاپی کرنے کے بعد میں یہاں پہ رن موڈ پہ اس نمبر پہ بار کوڈ نمبر آ کے میں پیسٹ کروں گا. جیسے میں پیسٹ کروں گا تو آٹومیٹکلی دیکھیں یہاں پہ وہ آئٹم اس یہاں چلا گیا، اور ساتھ میں یہ ٹیمپریری ٹیبل کے اندر سیو ہو گیا. اور جب میں یہاں پہ اگر آپ کو ٹیمپریری ٹیبل کے بارے میں دکھاؤں، یہ ٹیمپریری ٹیمپ سیل کے نام سے ٹیبل ہے، اور جب ہم ایگزیکیوٹ کریں تو یہ ریکارڈ اس ٹیبل میں آ چکا ہے. اگر فار ایگزامپل اب میں یہاں پہ آ کے ایک بار کوڈ نمبر دوسرا لے لیتے ہیں، اور میں سیل میں اسٹاک میں آ کے کوئی اور آئٹم لیتے ہیں، جیسے یہ آئٹم ہے، اب اس آئٹم کو میں بار کوڈ لیتا ہوں جس کے اندر کوانٹٹی 12 ہے، اور میں اس کا بار کوڈ نمبر لے لیتے ہیں، یہ بار کوڈ نمبر ہے ہمارا، میں اس کو کاپی کر لیتا ہوں. جیسے میں اس کو کاپی کرتا ہوں اور میں یہاں پہ آ کے پیسٹ کر دوں گا، تو یہ ایک آئٹم اور جو ہے وہ جنریٹ ہو جائے گا. آپ دیکھیں یہ آئٹم یہاں پر آ گیا، اور یہ آئٹم آپ کے پاس ٹیمپریری ٹیبل میں آ گیا. اب اس سے اماؤنٹ جو ہے آپ کے پاس جو ٹوٹل اماؤنٹ ہے وہ آپ کی 63 روپیز بن گئی. پہلے کی 37 تھی، دوسرے کے آئٹم کی جو ہے 26 تھی، یہ 63 اماؤنٹ ہوگی. اسی طریقے سے اگر میں کوئی اور آئٹم لیتا ہوں، اب جیسے یہ آئٹم ہمارے موجود ہے اور اس میں کوانٹٹی ہمارے پاس 11 ہے، اس کو اگر میں لیتا ہوں، اس کی پرائز 47 ہے، میں یہ 47 اس کی جو ہے سیل پرائز ہے. اور اگر ہم کوئی اور جو مہنگی آئٹم دیکھ لیتے ہیں جو ہمارے پاس اسٹاک میں موجود ہو، کیونکہ میں نے یہ کنڈیشن رکھی کہ اسٹاک میں ہوگا تو سیل ہوگی، نہیں تو نہیں ہوگی سیل. سمپل سی بات ہے، اگر اسٹاک میں ہے تو وہاں پہ آئے گی نا اس کے پاس. تو اب جیسے یہ آئٹم ہے، اس کی پرائز جو ہمارے پاس 180 ہے، تو میں اس کے بار کوڈ کو اٹھا لیتا ہوں، تو میں نے کاپی کیا،
और मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। जैसे मैं पेस्ट कर देता हूँ तो ये ऑटोमेटिकली ये भी आ गई। अब हमारा आपकी जो है 243 हो गई, 180 का एक आइटम है, 26 का और 37 का, ये तो ये बारकोड के थ्रू हो रहा है ऑटोमेटिकली। जहाँ 243 आ रही है वो यहाँ पर आएगा और उसने कभी उसने थोड़े जब 250 दिए, ये 250 लिखेगा तो ये आपका उस रिटर्न 7 रुपये उसका वापस करना है और उसको रिटर्न करेगा और फिर कन्फर्म का बटन प्रेस करेगा, तो फिर मैं उसको सेल के टेबल के अंदर आगे पास कर दूँगा। दूसरी चीज़, अच्छा यहाँ पे मैंने ऑप्शन भी रखा है डिलीट आइटम और डिलीट ऑल कर रखा है। डिलीट ऑल का मतलब है सारे आइटम जो अपनी टेम्परेरी टेबल है वो खाली कर देगा, वैसे जब वो सेल इस कन्फर्म का बटन प्रेस करेगा और जब आइटम सेल के टेबल में चले जाएंगे तो फिर मैंने वहाँ पे डिलीट की क्यूरी लगाऊंगा, मैं खुद इसको रिमूव कर दूंगा, ट्रंकेट कर दूंगा इस टेबल के ये रिकॉर्ड्स को। लेकिन अगर मैनुअली करना चाहते तो उसको हम कर सकते हैं, उसको जो आइटम देना चाहे उसको पर्टिकुलर कोई आइटम सेलेक्ट करेंगे। मैं आपको बताना भूल गया, उसको भी बताना चाहिए था। चले मैं यहाँ पे आता हूँ, मैं एक दो आइटम और डाल देता हूँ और मैं यहाँ पे आइटम जैसे मैंने यही आइटम लिया, ये मेरा डेटा है काफ़ी पुराना है, क्लाइंट का ही है, सुपरमार्केट का डेटा है, मैं उसी पे काम कर रहा हूँ। अब जैसे ये आइटम मैं लेता हूँ, मैंने ये भी आपको पास कर दिया। अब जैसे मैंने यहाँ पे इसको असाइन कर दिया तो ये आपका आइटम आ गया आपके पास, ये देखें ये आइटम आ गया और पिछला आइटम वहाँ से चला गया। और एक दो आइटम मैं और ले लेता हूँ, जैसे ये ले लेते हैं, इसको भी मैंने कॉपी किया, इसको मैंने पेस्ट कर दिया। अभी मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, देखिए ये दो आइटम हमारे पास हो गए। अब इसकी टोटल जो बन रही है वो 147 बन रही है, हमने यहाँ पे आके चेंज में किया हमने 150, तो 3 रुपये बचेगा। अब वो कहता है यार मुझे ऐसा करोगे यार इस चीज़ को वापस कर दो, 110 रुपये के आइटम में इसको डाल दो, फिर आप इसको सिलेक्ट करोगे। पहले तो मैं वो देखो डिलीट ऑल तो दिखा चुका हूँ, डिलीट ऑल का बटन इससे मैंने पहले आपको बताया था, डिलीट ऑल का बटन प्रेस किया था तो उसने पूरा टेम्परेरी टेबल को सिलेक्ट रिमूव कर दिया था। और अगर मैं डिलीट आइटम को सिलेक्ट करूँगा तो इस मतलब सिर्फ ये आइटम जो है रिमूव होगा। अब देखें मैं यहाँ पे अगर आपको दिखाता हूँ तो टेम्परेरी टेबल के अंदर ये दोनों कॉलम दो रो जनरेट हो चुकी है, एक की 110 रुपये प्राइस का आइटम है और एक 37 का है। अगर मैं इस 110 वाले को जो है रिमूव करना चाहता हूँ तो डिलीट आइटम करेंगे तो इसका मतलब इसको रिमूव किया इसने लेकिन इसको नहीं छेड़ा, ठीक है जी। तो ये भी हमने इसमें ऑप्शन रखा हुआ है। और अगर वो डिलीट ऑल करेगा तो इसका मतलब है फिर तो सबको ये वो रिमूव कर देगा, ठीक है जी। अच्छा दूसरा काम, ये तो बारकोड के थ्रू किया। अब अगर आइटम नेम से वो करता है, अब उसके पास वो मैनुअली करना है तो मैं एक यही एप्लीकेशन मेरी शॉप पे भी चलेगी जहाँ बारकोड नहीं है, सिंपल कोई जो है वो मेडिकल स्टोर है, जनरल स्टोर है और वो छोटा सा सेटअप है उसके पास, और वहाँ अगर चलाना चाहता है तो फिर वो क्या करेगा, आइटम को जो है वो उसके लिखेगा, जैसे पहला करेक्टर लिखा तो ऐसे में लाइक की क्यूरी लगाई हुई है, अब ये आइटम उसको चाहिए तो फिर वो मैनुअली यहाँ पर क्लिक करेगा। तो कैसे क्लिक कर दिया तो ये आइटम आपके पास यहाँ पर आ रहा है, ठीक है जी। मैं इसको खाली कर दूँगा वस्ता दीदी, फिलहाल देख लेते। अब ये आइटम सेलेक्ट कर दिया, ये भी आ गया। फिर इस तरह से इसने जो है वो केक आइटम सेलेक्ट किए, ये आ गया। फिर अगर उसको पूरा मालूम है तो उसने लिखा कोलेस्ट्रॉल लिखा हुआ है तो कोलेस्ट्रॉल आपके पास आ गया, लाइक की क्यूरी लगाई हुई सिंपल। और अगर उसने कहा रेड बुल तो रेड बुल उसके पास आ गई, क्लिक कर दिया तो ये आप टाइम उसके पास आ गया। तो यहाँ पे जो है वो आइटम की लिस्ट आ रही है, डिटेल आ रही है और यहाँ पे अमाउंट आ रही है। इसको भी अगर वो देगा उसने कहा 1000 दे रहा है तो जो बैलेंस अमाउंट है रिटर्न जो उसको करना है वो अमाउंट यहाँ शो हो गई और कन्फर्म का बटन प्रेस करेगा तो वो सेल हो जाएगी। यहाँ पर भी ऑप्शन है, वही ऑप्शन है कि आप सिलेक्ट करेंगे पर्टिकुलर आइटम को डिलीट करना है तो डिलीट आइटम कर देंगे तो उसको रिमूव कर देगा, लेकिन अमाउंट चेंज हो गई, और अगर डिलीट ऑल कर देंगे तो सबको रिमूव कर देगा, ठीक है जी। तो अमाउंट ऑफ यहाँ चली गई। अच्छा अब इसके लिए हमने कोड क्या किया मैं आपको दिखाऊँ। अब देखें जब हम बारकोड पर काम करते हैं, मैं पहले से बताते हम बारकोड पर जब काम करने लगे हैं, बारकोड में जब काम होता है तो बारकोड ये होता है बारकोड स्कैनर स्कैन करता है। जैसे वो कोई प्रोडक्ट उसके सामने आती है उसका बारकोड नंबर उसको मिलता है, वो उसको स्कैन करेगा। जब वो स्कैन करेगा तो वो क्या करेगा कि वो पूरे नंबर को उठाएगा और जैसे स्कैन करके अगर मैं यहाँ सिर्फ सिंपल यहाँ टेक्स्ट बॉक्स का क्लिक होगा, यानी इस जगह पे आपका टेक्स्ट बॉक्स का क्लिक होगा और जैसे बारकोड सर्च होगा तो वो नंबर यहाँ पे पेस्ट कर देगा। अब अगर मैं इस पर लाइक की क्यूरी लगाता हूँ, जैसे मैंने इस पर लाइक की क्यूरी लगाई हुई है, जैसे मैं पहला करेक्टर लिखता हूँ, देखिए ये आइटम आ गया, दूसरा लिखा उसके आइटम आ गए, तो मकसद ये है कि जैसे कोई भी नाम ले लिया हमने कहा आर ई एफ या रेड रेड कर दिया पिंक कर दिया तो वो आइटम आपके पास आ रहे हैं, लाइक की क्यूरी लगी हुई है इसके ऊपर। अगर मैं बारकोड पर लाइक की क्यूरी लगाता हूँ, मुझे लगानी तो बारकोड पर लाइक की क्यूरी लगानी पड़ेगी, यानी तो अदरवाइज हमें एक बटन देना पड़ेगा और भी बटन के इवेंट पर काम करना पड़ेगा जो अजीब सा ही हो जाएगा। तो अगर मैं बारकोड पर लाइक की क्यूरी लगाता हूँ तो देन उस सूरत में क्या होगा कि बारकोड पर जैसे पहला नंबर आएगा वो लाइक की क्यूरी चल जाएगी, फिर दूसरा नंबर आएगा फिर लाइक की क्यूरी चलेगी, तो देन वो क्या होगा कि अजीब खिचमिच हो जाएगी और एरर जनरेट हो जाएगा। बारकोड नंबर पे एरर जनरेट होगा, उसको वो पर्टिकुलर उसको सिलेक्ट नहीं कर सकेगा। तो फिर मैंने इसके एक रास्ता सोचा है, तो उसके बहुत सारे रास्ते हैं।
देखिए इसका एक रास्ता तो ये है कि हम यहाँ पे क्या करते हैं, टैक्स की लेंथ ले लेते हैं, हम टेक बॉस पे टैक्स की लेंथ उठा लेते हैं और उस लेंथ पे कंडीशन लगा लेते हैं कि अगर 8 की लेंथ अगर मैं देता हूँ कि अगर 8 की लेंथ हो तब तक वो इंतजार करे और जब तक 8 की लेंथ पूरी नहीं होती तब तक वो सब पूरा नंबर हो जाए, फिर इसके बाद लाइक जो है वो इम्प्लीमेंट हो, ये भी हम कर सकते हैं। लेकिन बार कोड कोई 8 नंबर का भी होता है, कोई 10 का भी होता है, 12 का भी होता है, 18 करेक्टर का भी जो है वो बार कोड नंबर होता है ना। बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट है जिसके 18 से 22 करेक्टर तक भी बार कोड होता है। अब देनो उस सूरत में अगर ये मैं 8 की लेंथ देता हूँ तो फिर जो है वो 10 वाला रह जाएगा, अगर मैं 12 की लेंथ देता हूँ या 22 की लेंथ दे देता हूँ तो 8 डिजिट्स आ जाएंगे, तो वो तो इंतजार करता रहेगा कि 22 पूरे होंगे, तो देन वो उसको उठाए और उठा के जो है वो टेक बॉस पे पास कर दे, तो वो गलत हो रॉन्ग हो जाएगा। तो फिर इसका एक सोल्यूशन मैंने ये सोचा है, मैंने जो निकाला है रास्ता, कि मैंने यहाँ पे एक टाइमर लिया है और उस टाइमर पे मैंने क्या किया, बारकोड से नंबर उठाएगा, टाइमर का मैंने इंटरवल रखा है 500। अब जो मैं काम कर रहा हूँ ना टाइमर के अगेंस्ट में हो रहा है कि अगर मैं यहाँ पे आके बारकोड नंबर कोई भी मैं पेश करता हूँ यहाँ पे आके, जैसे मैंने यहाँ पे बारकोड नंबर पेश किया, तो देखिए बारकोड नंबर एक टाइमर के अगेंस्ट में चल रहा है और जब वो टाइमर के अगेंस्ट में चल रहा है तो फिर क्या हो रहा है कि टाइमर के मैंने क्या किया, टाइमर का इंटरवल मैंने 500 रखा है, यानी 500 मिली सेकेंड रखा है, टाइमर मिली सेकेंड में काम करता है, 500 मिली सेकेंड 0.5 सेकेंड यानी आधा सेकेंड के बराबर होते हैं, तो आधे सेकेंड में जो उसको नंबर मिलेगा वो सबको कैप्चर कर लेगा। एक बार कोड किसी स्कैनर किसी भी आइटम के सामने आधा सेकेंड बहुत बड़ी बात है, आधा सेकेंड जैसे रखेगा तो क्या करेगा, आधे सेकेंड के अंदर उसको कैप्चर कर लेगा पूरे नंबर को। और फिर उस पूरे नंबर को उठाने के बाद मैंने क्या किया है, यहाँ मैंने देखिए 2 टेक बॉक्सेस बनाए मैंने, ये वैसे मैं टेक बॉक्स को टेक बॉक्स ओवरलैप कर दूंगा तो फिर टेक बॉक्स नीचे अंदर नहीं आएगा, लेकिन आपको समझाने के लिए देखिए मैंने 2 टेक बॉक्स बनाए। तो क्या होगा कि यहाँ पे नंबर 1 पे जैसे टेक बारकोड नंबर इस पर जनरेट होगा वो फिर मैंने यहाँ से एक वेरिएबल में पास किया और टाइमर के इवेंट पे, और टाइमर के जरिए से पूरा उस वेरिएबल में जब वैल्यू चली गई तो उस वेरिएबल को मैंने यहाँ नीचे वाले टेक बॉक्स पे पास किया। जैसे नीचे वाले टेक बॉक्स पे पास हुआ था वहाँ पे भी मैंने लाइक की क्यूरी लगाई है और इसको फिर जो है मैंने फैच कराया। अब देखें यहाँ 2 टेक बॉक्स है, एक है टेक बॉक्स 2 और इसके नीचे मैंने रखा है TXT सर्च। अच्छा जैसे टेक बॉक्स 2 को क्लिक करेगा तो अब मैंने यहाँ पे टाइमर लिया और टाइमर की प्रॉपर्टीज में इसका इंटरवल रखा है 500, इसका बाय डिफॉल्ट इनेबल फॉल्स होता है, इसका इनेबल ट्रू किया मैंने और टाइमर का टिक इवेंट मैंने इंटरवल क्लिक करके इसका इवेंट लिया टिक इवेंट, और एक्स के नाम से एक स्ट्रिंग वेरिएबल लिया है और उसमें मैंने क्या कर दिया, टेक बॉक्स 2 जो ऊपर है, देखिए ऊपर टेक बॉक्स 2 है और नीचे TXT सर्च है, तो मैंने टेक बॉक्स 2 जो ऊपर है वहाँ पे जो टाइमर के नंबर आएगा उसको मैंने क्या कर दिया, एक्स के वेरिएबल में पास कर दिया। टाइमर 500 मिली सेकेंड तक वो कोई और दूसरा काम नहीं करेगा, आधे सेकंड तक वो सिर्फ इंतजार करेगा उस नंबर का, तो आधा सेकंड बड़ी चीज़ है। जैसे वो नंबर उसको मिल जाएगा पूरा वो एक्स में पास कर देगा और जब वो एक्स में पास कर देगा तो फिर वहाँ से मैंने TXT सर्च जो उसके नीचे टेक बॉक्स है, नीचे जो उसके टेक बॉक्स है उस TXT सर्च के अंदर मैंने क्या किया कि यहाँ पे एक्स की वैल्यू का इनपुट ले लिया। तो अब जब वैल्यू इस TXT सर्च नीचे वाले टेक बॉक्स पे पहुँचेगी तो फिर इस टेक बॉक्स का मैंने चेंज इवेंट लिया और इस चेंज इवेंट पे आके अब मैंने ये कोड किया। अच्छा उससे पहले अगर मैं कंट्रोल्स का आपको बता दूँ मैंने क्या किया, ये 2 टेक बॉक्स मैं आपको बता चुका हूँ, अगर मैनुअली काम करेंगे तो एक टेक बॉक्स मैंने बनाया, इसका नाम रखा मैंने TXT INAME के नाम से रखा हुआ है, आप भी अगर ये रखें तो कोड बिल्कुल सेम एज इट इज़ आपको आपको टाइप करना पड़ेगा, और लेकिन बेहतर है कि समझ के काम करें और समझ के काम करेंगे तो लॉजिक आपकी क्लियर होगी। और अगर आपने यहाँ पे टेक बॉक्स कोई और नाम लिया लेंगे तो देन उस सूरत में फिर आपको याद रखिएगा कौन से टेक बॉक्स में क्या काम हो रहा है। ये मैंने ग्रिड ली है और इस ग्रिड का मैंने नाम रखा डेटा ग्रिड सेल, ये टाइप ग्रिड रखी है जिसके अंदर हमारे पास डेटा ग्रिड टाइम सेल रखा है। तो जब पहला डेटा मैनुअली में, जब हम बारकोड पे काम करेंगे फिर तो इस ग्रिड की अहमियत नहीं है, फिर तो इस ग्रिड की मुझे जरूरत नहीं थी, मैं डायरेक्टली टेम्परेरी सेल में शो कर देता, लेकिन ये ग्रिड मैंने इसलिए रखी है कि मैंने आइटम नेम लेना है तो फिर उसने मैनुअली इस ग्रिड में जो है वो क्लिक करना है, क्योंकि वो तो पूरे आइटम का नाम नहीं लिखेगा बल्कि उसके जो है वो लाइक की क्यूरी लगाएगा, तो जब उससे मिलते जुलते जो आइटम यहाँ आ जाएंगे तो फिर वो क्लिक करेगा तो फिर वो टेम्प सेल में जाएगा। तो इस पर्पज़ के लिए मैंने ग्रिड ली है, तो जब बारकोड भी काम करें तो बारकोड का भी आउटपुट मैंने इस ग्रिड में पास कर दिया। तो ये वाली ग्रिड आपकी जो है वो डेटा ग्रिड टेम्परेरी सेल के नाम से, और ये वाली ग्रिड जिसमें पहले डेटा जाएगा वो डेटा ग्रिड सेल के नाम से। तो जैसे ही यहाँ पे इसमें आ जाएगा टेम्परेरी सेल में आएगा, फिर मैंने यहाँ पे टेक बॉक्सेस में वैल्यू पास की है। आइटम नेम के अंदर मैंने नाम रखा है सेल्स TXT आइटम, इस टेक बॉक्स का मैंने नाम रखा है सेल्स TXT कंपनी, इसका नाम रखा है सेल्स TXT परचेज प्राइस PUR प्राइस रखा है, इसका नाम रखा है सेल्स टैक्स सेल प्राइस, इस टेक बॉक्स का नाम रखा है मैंने सेल्स टैक्स टोटल क्वान्टिटी QN कर दिया,
और इसका नाम रख दिया टी एक्स टी सेलेक्ट टी एक्स टी कोएन। फिर इसके बाद यहाँ पे मैंने कॉम्बो बॉक्स लिया, सिलेक्ट कॉम्बो बॉक्स के नाम से जो है कॉम्बो पे के नाम से मैंने जो है वो कॉम्बो बॉक्स लिया है, और ये टेक बॉक्स बनाया जिसका नाम रखा है सेल्स टी एक्स टी टोटल अमाउंट, जिसमें टोटल अमाउंट जनरेट होगी, और ये चेंज के लिए सेल्स टी एक्स टी चेंज के नाम से टेक बॉक्स रखा है, और रिटर्न के लिए सेल्स टी एक्स टी रिटर्न के नाम से रखा है मैंने टेक बॉक्स का नाम। अच्छा यहाँ देखिए क्वांटिटी में मैं आपको क्लियर कर दूँ कि यहाँ पे दो क्वांटिटी, एक तो टोटल क्वांटिटी मतलब एक टोटल इसके बाद आइटम कितने मौजूद है। ये बहुत सारे यूज़र्स कहते हैं कि यार हमें पता चल जाए इस तरह से यार कोई आइटम क्वांटिटी कम हो गई है तो हम उसको ऑर्डर कर लें, तो फिर इस पर्पज के लिए साथ साथ हमें शो भी करा दो, तो यहाँ पे मैंने रख दिया है, लेकिन इसकी ज़रूरत नहीं है। एक्चुअल तो ये क्वांटिटी है जो बाय डिफॉल्ट मैंने 1 रखी है, ठीक है। देखिए अगर वो जो है वो अगर आपको ज़रूरत नहीं हो तो आप इसको हटा दें, इसकी ज़रूरत नहीं है दोनों चीज़ों की, लेकिन ये है कि इसके अगेंस्ट में ये होगा उसको मालूम चल जाएगा कि इसको कितनी क्वांटिटी उसके पास अवेलेबल है इसके बाद ये बेचने के बाद, तो फिर जो है वो मैंने यहाँ पे जो है वो पास कर तक बिकने के बाद वो मंगवाना चाहता है तो उसको ऑर्डर भी कर सकता है, अगर नहीं चाहिए तो उसको आप रिमूव कर सकते हैं। अब मैं आपको बता रहा हूँ इस टी एक्स टी सर्च के टेक बॉक्स के इवेंट पे मैंने क्या काम किया है। सबसे पहले देखिए मैंने यहाँ पे आगे बारकोड को चेक किया। अब ऐसा भी प्रोडक्ट या कहीं से कोई ऐसी प्रोडक्ट तो नहीं जो स्टॉक में ऐड ही नहीं हो, अगर स्टॉक में ऐड ही नहीं हो तो बारकोड नंबर उसका ऐड ही नहीं होगा, तो देन उसको मैंने चेक किया पहले कि अगर वो जो चेक कर रहे हैं आया वो मौजूद है, यहाँ पे जो मैंने क्यूरी लगाई है बारकोड के चेक करने के लिए बारकोड नंबर को मैच करके, और उसको मैं चेक कर रहा हूँ इफ़ डी आर डॉट हैज़ रोज, अगर रो मौजूद है सब मतलब बारकोड नंबर मौजूद है तो फिर देन वो इसके ब्लॉक में आएगा, और जहाँ चूँकि मैं डायरेक्टली इसको सेल कर रहा हूँ तो फिर मैंने क्या किया है इसको जो एक पैरामीटर लिया और मैं उसको पैरामीटर के तो मैंने जो है अपने टेक बॉक्स की सर्च के टेक बॉक्स से उसको पैरामीटर को मैंने वैल्यू दी है, और वैल्यू देने के बाद फिर मैंने क्या किया कि डायरेक्टली जो मुझे रिकॉर्ड चाहिए ठीक है ना वो मैंने यहाँ पे पास कर दिया, आइटम नेम आइटम क्वांटिटी जो भी आपको चाहिए वो आपने यहाँ पास कर दिया, फिर वेयर का क्लाउज लगा के मैंने बारकोड को मैच किया कि जो बारकोड जिसका जो है वो मैं दे रहा हूँ उस बारकोड को लेकर आए, और इस पैरामीटर है पैरामीटर मैंने यहाँ पास कर दिया। ये जो मेरा मेथड है ओबीजी गेट टेबल के नाम से ये मैं वहाँ पर बना चुका हूँ, और मैंने वहाँ से जो है वो आपको दिखा दूँ कि मैं पहले मैं आपको दिखा चुका हूँ डीबी की क्लास के अंदर मैं जो है वो मेथड जो मैंने बनाया था गेट टेबल का, गेट टेबल का मेथड ये रहा हमारे पास, तो इसको मैं यहाँ से पास करूँगा, और ये कमांड टाइप नहीं दे रहा बल्कि मैं क्यूरी लगा रहा हूँ इनलाइन क्यूरी लगा रहा हूँ, तो फिर मेरा ये वाला मेथड चलेगा। इसमें जो है यहाँ पे क्यूरी आ गई और फिर पैरामीटर आ गए। अगर मैं स्टोर पॉलिसी के थ्रू करता इसका स्टोर पॉलिसी मैंने नहीं बनाया, अगर मैं बनाता तो फिर मैं इस मेथड को यूज़ करता और इसको कमांड टाइप स्टोर पॉलिसी देता। ये पिछली रिकॉर्डिंग में जितनी भी रिकॉर्डिंग थी उन सब के अंदर मैंने स्टोर पॉलिसी के थ्रू काम किया है और ये सब समझा चुका हूँ, तो आज मैं इस मेथड को आपको यूज़ करना सिखा रहा हूँ कि इनलाइन क्यूरी देते हैं तो कैसे करते हैं। मैं थोड़ा सा मिक्स कर रहा हूँ काम को ताकि आप सबने वैरायटी हो। अब देखिए यहाँ पर जो है मैंने जो है वो कोड किया, तो मैंने जो है सिंपल जो है वो आपके सामने यहाँ देखिए मैंने उस मेथड को यूज़ किसी मेथड को यूज़ नहीं किया बल्कि मैनुअली यहाँ पे कोड करके डेटा डिटेल्स को चेक कराया, तो हम यूँ भी कोड कर सकते हैं चाहे तो उस मेथड के थ्रू भी मैं चेक करा सकता था, वहाँ पे एग्जीक्यूट करा के वहाँ भी चेक हो सकता था, और यहाँ पे जो मैंने इनलाइन क्वेरी लगाई है इसकी जगह मैं स्टोर प्रोसीजर भी दे सकता था। तो सब रास्ते आपके सामने चॉइस रख रहा हूँ कि जैसा काम करना चाहे आप कर सकते हैं, ठीक है जी। फिर जब यहाँ पे क्यूरी लग जाएगी फिर इसके बाद डायरेक्टली मैंने क्या किया इस क्यूरी को टेक बॉक्सेस में पास किया, नीचे ग्रिड में भी आ रहा है, जैसे ग्रिड में आ रहा है जैसे ऊपरली ग्रिड में आता है तो साथ में जो है वो साथ जो टेक बॉक्सेस जो लेबल बने हुए हैं उनमें मैंने पास किया, जो मैंने यहाँ पे नाम आपको बताया इनमें मैंने भी ये वैल्यू पास की है। तो ग्रिड से देखिए डेटा ग्रिड सेल ये आपकी जो ग्रिड है इसका नाम है डेटा ग्रिड सेल, यानी अभी वो टेम्परेरी टेबल में नहीं गया, डेटा ग्रिड सेल की बात कर रहा हूँ कि यहाँ भी आ रहा है और फिर यहाँ जैसे ही आ रहा है तो आने के साथ ही मैंने क्या कर दिया कि इसके इवेंट को लेते हुए और मैं यहाँ से उसको वैल्यू असाइन कर रहा हूँ इन टेक बॉक्सेस के अंदर। तो जैसे ग्रिड में आएगा यहाँ से वैल्यू जो है ग्रिड में चली जाएगी, देखिए यहाँ पे मैंने जो है डेटा ग्रिड सेल डॉट डेटा सोर्स जैसे उसको फिल कराया और फिल कराने के बाद कोई मैंने सेल को इवेंट नहीं लिया बल्कि उस जैसे फिल हो जाता है तो भाई यहाँ मैंने मैच करवाया कि यहाँ से वैल्यू उठाओ एल बी एल आइटम आई डी में जो है कहाँ से वैल्यू उठा लो या डेटा ग्रिड के अंदर जो आइटम आई डी वाला जो कॉलम है वहाँ से उठा लो। और ये जो मैंने आपको पहले भी समझा चुका हूँ जो नाम होते हैं इसकी जगह हम इंडेक्स भी दे सकते हैं या फिर हम जो है वो कॉलम के नाम दे देते हैं, ये कॉलम वो है जो आपके डेटाबेस के टेबल के अंदर वो कॉलम बने हुए हैं या उन कॉलम्स के नाम है, आप इसकी जगह चाहो तो उसकी इंडेक्स उसकी पोजिशन भी दे सकते हैं। तो आइटम आईडी आ जाएगी, फिर इसके बाद आइटम नेम आ जाएगा इसमें, फिर आइटम कंपनी आ जाएगी, परचेस प्राइस इस टेक बॉक्स में आ जाएगा, तो ये सारे आइटम आपके सामने देखे वहाँ चले जाएंगे टेक बॉक्सेस में, और फिर इसके बाद टोटल क्वांटिटी भी जनरेट हो जाएगी, और टोटल क्वांटिटी जनरेट होने के बाद फिर क्या करेंगे यहाँ से जो है वैल्यू आपके पास नीचे आ जाएगी दूसरे ग्रिड के अंदर, और ग्रिड में आने के बाद वहाँ से उस ग्रिड से
यानी क्वांटिटी बेस की मैनेज भी जाएगी, वैसे उस ग्रिड में आएगी, आने के साथ ही इंसर्ट की क्यूरी चलाई है टेम्प सेल के अंदर, और जहाँ पे ये प्रोडक्ट्स जो आइटम्स हैं वो मैंने पास कर दिए हैं, और आइटम पास होने के साथ ही जो है उसको आपको मैसेज हो गया, और जहाँ देखिए एक मैंने लेबल लिया है, उस लेबल के अंदर मैं उसकी नंबर ऑफ काउंटिंग कर रहा हूँ। मैं देखिए यहाँ पे एक डेटा ग्रिड रोज के अंदर काउंटिंग का मेथड यूज़ किया है और उसको मैं काउंट कर रहा हूँ। मैं दोबारा आपको दिखाता हूँ कि मैं बारकोड से ही काम करते हैं, जैसे मैंने बारकोड नंबर दिया, अब देखें, अब जैसे ये बारकोड नंबर मैंने यहाँ से कॉपी किया है, और जैसे मैं इसको पेस्ट करता हूँ, तो जैसे मैं पेस्ट कर देता हूँ तो इसके इवेंट पर, अब देखिए पहले से एक आइटम मौजूद था तो वो यहाँ पर आ रहा है, तो डिलीट ऑल कर देता हूँ मैं पहले। अब जैसे मैं इसके बाद ना बारकोड नंबर में पास कर देता हूँ तो इसके इवेंट पर देखें ये ग्रेड यहाँ भी आ रही है, और उसी के ग्रेड के इवेंट पर जो डेटा आपका यहाँ भी आ रहा है जो मैंने यहाँ पे किया हुआ है। ठीक है, ये ग्रिड आई, ग्रिड को फिल किया, फिल करने के बाद ये जो टेक बॉक्स जो लेबल्स बनाए हुए हैं, इन ये लेबल तो मैंने सिर्फ आइटम आईडी के लिए रखा हुआ है और जिसको मैं शो नहीं करा रहा हूँ, और इसी बस इसको मैं पास कर रहा हूँ, उसको विजिबल एंड फॉल्स रखा हुआ है, और बाकी जो आइटम जो आ रहे हैं वो आपके पास जो है बेसिकली इन टेक बॉक्सेज में आ रहे हैं, और टेक बॉक्सेज में जो आ रहे हैं वो आपके यहाँ से ऑटोमेटिकली आ रहे हैं। अब जैसे मैं यहाँ से आके कोई दूसरे आइटम ले लेता हूँ, जैसे ये आइटम ले लेते हैं, 185 मौजूद है, मैं इसको कॉपी करता हूँ, और जैसे मैं इसको पेस्ट करूँगा यहाँ पे तो फिर क्या होगा, देखो एक और रो जनरेट हो जाएगी, लेकिन यहाँ पे वो रो आ गई जो पहले वाली रो अड़ गई, ये वाली रो आ गई, डिटेल वाली रो आ गई, और डिटेल की रो आके वो यहाँ पास हो गया। मैं अगर कोई और प्रोडक्ट ले लेता हूँ डिटेल से हट के, जैसे मैं यहाँ पर ये ले लेते हैं, इसकी क्वान्टिटी 0 ये नहीं होगा, ये ले लेते हैं 24 की क्वान्टिटी मौजूद है, मैं इसको कॉपी किया, और जैसे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ तो सब ये आइटम आपके पास आ गया। अब ये बेसिकली सर्फ का है, सर्फ एक्सेल का है, ये आइटम आ गया और साथ में अमाउंट भी आ गया। तो ये जो इस साइड पे आ रहा है, इस साइड पे जो आ रहा है वो हमने यहाँ पे मैंने यूँ पास किया हुआ है, फिर इसके बाद जो नीचे टोटल हो रहा है, फिर यहाँ देखिए मैंने वेरिएबल लिया और यहाँ मैं उसको पहले चेक कर रहा हूँ, चेक करने के बाद मैं क्या कर रहा हूँ उसको आपस में कैलकुलेट करा रहा हूँ, और कैलकुलेट कराने के बाद यहाँ पर ये क्वान्टिटी वाले पास हो गया, यहाँ पर टोटल प्राइस जनरेट हो रही है एक वेरिएबल में, उनको आपस में कैलकुलेट करके इस टोटल प्राइस को दे रहा हूँ, और टोटल प्राइस में पहले यहाँ पे टेक बॉक्स में पास कर रहा हूँ टोटल अमाउंट, और इसके बाद फिर मैंने क्या किया कि फिर ये टेबल ये डेटा हमारे पास जो है वो टेम्प सेल में चला गया, और टेम्प सेल में जाने के साथ ही यहाँ पे इंसर्ट की क्यूरी चली है, और फिर रिकॉर्ड हमने फेच किया, तो देखिए यहाँ पे हमारे पास यहाँ भी आ रही है, यानी टेम्प सेल में जा रही है, और फिर जो ये डेटा आ रहा है ये टेम्प्रेरी सेल से आ रहा है, ये टेम्प सेल से आ रहा है, जो मैंने कोई एरे या कुछ कैशे वगैरह कुछ भी नहीं उठा रहा हूँ, ये बेसिकली अब जो मैं उठा रहा हूँ जिसको मैं टेम्प सेल से उठा रहा हूँ, और उसके लिए ये हमारे पास जो है क्यूरी चल रही है सेलेक्ट की, और यहाँ पे सेलेक्ट की क्यूरी के जरिए से मैं जो टेम्प सेल में डेटा मौजूद है वो ले रहा हूँ। अब देखें यहाँ पर मैं टेम्प सेल को देखता हूँ तो टेम्प सेल में वो आइटम मौजूद है, अब देखो ये आइटम मौजूद है, तो अभी हमने लिया है इसमें आइटम की आईडी आ रही है, आइटम का नाम नहीं है, लेकिन आइटम का नाम वहाँ जो मैंने पास किया है वो बेसिकली मैंने क्या किया यहाँ ज्वाइन लगाया है, और दो टेबलों से मैं डेटा उठा रहा हूँ, और यहाँ पर ज्वाइन करके वहाँ से आइटम का नाम और उसकी प्रोडक्ट भी लेके आ रहा हूँ, और साथ में जो है इसको पास भी कर रहा हूँ। तो इसको कोड को समझिएगा, कोड को समझ के इसके बाद इसको इम्प्लीमेंट करें, और जब इम्प्लीमेंट करें तो यहाँ से इसकी क्वांटिटी भी आ रही है, और जब क्वांटिटी आपके पास आ रही है देखिए देखिए मैंने टोटल अमाउंट TXT के नाम से एक वेरिएबल लिया, सॉरी मेथड लिया, वाइड मेथड बनाया है, और इस वाइड मेथड के अंदर मेरे पास जो यहाँ पे अमाउंट आ रही है आपके पास, जो इस जगह पे ये आ रही है आपके पास टोटल अमाउंट जो आ रही है वो मैंने यहाँ पे उठाई है, जिस टेक बॉक्स का मैं आपको नाम पहले दिखा दूँ कि मैंने इस टेक बॉक्स का नाम रखा हुआ है TXT सेलेक्ट TXT टोटल अमाउंट, और ये मैंने कहाँ से किया कि ये मैंने मेथड बनाया है टोटल अमाउंट TXT वाइड मेथड बनाया है, और इस वाइड मेथड के अंदर मैंने क्या किया टेम्प सेल से सम किया, टेम्प सेल से मैंने सम किया है, और सम करके टोटल प्राइस को सम करके टेम्प्रेरी सेल से, और फिर मैंने सेल्स सिलेक्ट ये टोटल अमाउंट डॉट टैक्स इसमें अंदर वैल्यू पास की है, और जो टोटल आपके पास आ रहा है वो टेम्प्रेरी सेल से आ रहा है, ताकि अगर वो अपडेट कर देता है और टेम्प्रेरी सेल में चेंजिंग हो जाती है तो जो उसके में रह जाएगा, जो उसमें रह जाएगा उसका वो सम करेगा, और सम करके वहाँ साथ साथ इसको जो है पास करता रहेगा। तो इसी इवेंट पर देखिए इसी सेल के सॉरी इसी बारकोड के नीचे के इवेंट पर ही मैंने TXT सर्च के बारकोड के इवेंट पे ही ये मैंने जो इंसर्ट होगा इंसर्ट चला जाएगा टेम्प्रेरी सेल में टेबल में चला जाएगा, फिर इसके बाद हमें फैच भी करवा दिया और फैच कर मैं डेटा ग्रिड टेम्प सेल के अंदर टेम्प्रेरी सेल के टेबल में फैच करवा रहा हूँ, और जब फैच हो जाएगा तो फैच होने के साथ यहाँ पर टोटल अमाउंट TXT के वाइट मेथड में ये पास हो जाएगा, और पास होकर यहाँ पर हमारे पास जो है कैलकुलेशन होकर अमाउंट आ जाएगी। ठीक है जी, इस तरह गेट ग्रिड के नाम से मैंने एक मेथड बनाया है, और गेट ग्रिड के मेथड के अंदर मैं आपको दिखा दूँ कि यहाँ मैंने क्या किया,
कि गेट ग्रिड के मेथड में मैंने सिंपल यहाँ पे जो है ग्रिड टू डेटा सोर्स यानी ग्रिड वो है, इसको मैं यूज़ करूँगा सबके लिए। तो मैंने गेट ग्रिड के मेथड के अंदर मैंने क्या किया कि एक पैरामीटर बनाया है और उसके लिए मैंने जो क्लास यूज़ की है डेटा ग्रिड व्यू की क्लास यूज़ की है और उसका ऑब्जेक्ट ग्रिड के नाम से बनाया है और इसके अलावा जो है मैंने क्यूरी के लिए एक वेरिएबल ले लिया। अब यहाँ पे जो है ग्रिड जो जो डेटा ग्रिड व्यू के है डॉट डेटा सोर्स यानी ये सब सारी ग्रिड्स के लिए इस्तेमाल होगा। गेट ग्रिड का मेथड तमाम डेटा ग्रिड व्यू के लिए इस्तेमाल होगा। थोड़ा एडवांस वर्क है, अगर आप इस तरह से नहीं करना चाहते हैं तो सिंपल टेम्प सेल को से ले लें, वहाँ से उसमें पास कर दें, वो भी एक आसान रास्ता है। और अगर इस तरह एडवांस लेवल पे करना चाहते हैं तो फिर ग्रिड डॉट डेटा सोर्स और यहाँ पे जो है मैंने फिर गेट टेबल का जो मेथड बनाया हुआ यहाँ पे मैंने डीबी के अंदर और जिसके अंदर मैंने क्यूरी पास की, तो गेट टेबल का जो मेथड है और जिसके अंदर जो है मैं क्यूरी पास की है वो हमारे यहाँ से इसको असाइन हो जाएगा। और फिर जो है वो यहाँ पे सेल फॉर्म के अंदर तो गेट टेबल का मेथड आएगा और उसके आर्गूमेंट में क्यूरी पास कर दूंगा जो भी क्यूरी होगी। तो मैंने सिंपल गेट ग्रिड को यूज़ किया है। गेट टेबल का मेथड मैं आपको दोबारा दिखा दूँ, गेट टेबल का ये वाला मेथड चल रहा है, ये वाला जिसमें सिर्फ और सिर्फ क्यूरी है, मैं सिर्फ और सिर्फ क्यूरी के लिए इस मेथड को यूज़ कर रहा हूँ रिकॉर्ड को सिर्फ फैच करवाने के लिए। तो यहाँ पे क्या होगा कि जैसे इसको आइटम को सर्च करेगा तो ये सर्च करने के साथ ये सारा काम होगा और सारा काम होने के साथ ही जितना वैल्यू है वो यहाँ पे इस पहले ये पहले वो मेथड चलेगा और यहाँ से रिकॉर्ड को लेकर आएगा। ये रिकॉर्ड लाने के लिए अभी मैंने आपको दिखाया ये डेटा टेबल इसकी टाइप थी, ये रिकॉर्ड को फैच करेगा और फैच करने के बाद कहाँ पास करेगा, डेटा ग्रिड टेम्प सेल, ये आपकी डेटा ग्रिड टेम्प सेल है, ये वो इसके अंदर इसको पास कर देगा डेटा ग्रिड टेम्प सेल और यहाँ पे वो इसको पास करेगा। और उसके लिए गेट ग्रिड का मेथड मैंने भी आपको दिखा दिया, ये एक मेथड बनाया पूरे इस फॉर्म पे, इस पूरे फॉर्म में मुझे कोई भी ग्रिड फिल करानी है मैं इसके थ्रू करा लूँगा तो मेरे पास एक आसान रास्ता हो जाएगा। और अगर ऐसा नहीं करना चाहते हैं तो कोई ऐसा इशू नहीं है, आप डेटा ग्रिड टेम्प सेल को डॉट डेटा सोर्स कर ले और सोर्स करके वहाँ से जो है डायरेक्टली इसको क्यूरी दे दें, कोई मसला नहीं है, डॉट डेटा सोर्स कर ले, इसके बाद उसको हटा दें और डॉट डेटा सोर्स करके और ये क्यूरी वहाँ पर पास कर दें, वो भी हो जाएगा। और गेट ग्रिड का मेथड बना लेंगे तो वो भी हो जाएगा दोनों रास्ते। फिर इसके बाद यहाँ पे जो है टोटल के अंदर मैंने जो नीचे आपके पास देखिए काउंटिंग आ रही है, ये जो आपके पास यहाँ पे काउंटिंग आ रही है देखिए इस जगह पे ये जेल है, इसमें जो काउंटिंग आ रही है वो मैंने यहाँ से की कि लेबल जिसका नाम रखा है टोटल DIST सेल के नाम से और यहाँ पे मैं स्ट्रिंग डॉट फॉर्मेट करके टोटल ज़ीरो और डेटा ग्रिड सेल डॉट रोज डॉट काउंट, ये क्या करेगा उसकी रोज को काउंट करेगा कि कितने आइटम बिके, जितनी उसकी रोज़ होगी वही आएगी। और अगर वो किसी चीज़ को रिमूव कर देता है यानी तो मैं तो टेम्प्रेरी सेल से कर रहा हूँ ना, तो टेम्प्रेरी सेल से अगर रिमूव हो जाएगा तो ग्रेड कम रो कम हो जाएगी और जैसे रो कम हो जाएगी तो टोटल आइटम जो है यहाँ पे आ जाएंगे। अगर यूज़र पूछता है यार कितने आइटम हो गए तो वो देख लेगा यार इतने आइटम हमने ले लिए, तो यहाँ पे कर दिया है। दोबारा इसको दिखा दो, चाहे मैं इसको टेम्प्रेरी सेल के यूज़ करूँ या किसी भी करूँ, तो जैसे मैं यहाँ पे आके पास कर देता हूँ तो देखें यहाँ पे ये पिछला डेटा भी आपके साथ आ रहा है, तो ये क्या कर रहा है यहाँ पे सबको काउंट कर रहा है, मैं पिछला डिलीट नहीं किया था और ना ही सेल किया है तो रिमूव नहीं हुआ, तो इस टेम्प्रेरी टेबल में आपके ऑलरेडी मौजूद था तो डेटा आ गया और एक आइटम और आ गया। तो यहाँ देखिए ये टोटल आपको कह रहा है 5 आइटम, तो इसको अगर मैं काउंट करूँ तो ये आपके पास जो है वो 1 और फिर ये आइटम भी आ रहा है आपके पास, इस तरह से आपके जो है 5 आइटम यहाँ पे शो हो रहे हैं, तो ये इस वजह से हमारे पास ये आइटम वैल्यू आ रही है। फिर इसके बाद यहाँ पे जो है इसकी कंडीशन रॉन्ग हो जाएगी तो सो जो है इसका विजिबल फॉल्स कर देगा और जो है वो अपना टेक बॉक्स पे इसका फोकस यानी टेक बॉक्स का कर्सर वहाँ चला जाएगा। और अगर इसकी कंडीशन आपकी रॉन्ग हो जाए दूसरी रॉन्ग होती है तो ये हमने जो है इसमें मैसेज पास कर दिया और इसके बाद यहाँ पे मैंने जो है वो ग्रिड के अंदर इसकी वैल्यू को उठा लिया और यहाँ पे आके मैंने जो इसको सर्च किया, देखा इसकी ज़रूरत नहीं है या अगर मैंने वैसे कर दिया लेकिन इसको आगे मैंने फर्दर यूज़ नहीं किया और यहाँ से मैंने दोनों टेक बॉक्स वगैरह को खाली कर दिया। ठीक है जी, तो इस तरीके से जो है हमारा आइटम बारकोड वाला हो गया। अगर मैं मैन्युअली काम करूँगा तो फिर डायरेक्टली मैंने इसका इवेंट लिया, इसका मैंने इवेंट लिया है और मैन्युअली काम में हमें पता है कि हम आइटम नेम अपने हाथ से लिख रहे हैं, तो फिर मैंने यहाँ पे एसक्यूएल पैरामीटर की क्लास ली, इसका ऑब्जेक्ट बनाया और यहाँ से मैंने टेक बॉक्स से जो है इसे मैच कर दिया, इस पैरामीटर को मैच कर दिया नेम के पैरामीटर को और फिर मैंने डेटा ग्रिड सेल डॉट डेटा सोर्स। अब देखो ये दूसरा रास्ता मैं आपको दे रहा हूँ, मैं गेट डेटा जो मैंने मेथड बनाया उसके थ्रू नहीं कर रहा हूँ, मैं गेट डेटा के उस मेथड थ्रू कर रहा, डायरेक्टली जो है वो डेटा ग्रिड दे दिए, उसकी डेटा सोर्स दे दी और फिर मैं गेट टेबल के मेथड को मैंने उठाया जो मेरे इस क्लास के अंदर मौजूद है गेट टेबल के मेथड और उसको मैं यहाँ पे आके पहले क्यूरी दे रहा हूँ और जब क्यूरी पास होने के बाद फिर इसके बाद यहाँ पे इसके मैंने दूसरे आर्गुमेंट में पैरामीटर दिया है, तो उसका मतलब है कि मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ, इस मेथड को मैं यूज़ कर रहा हूँ,
यहाँ भी मैं स्टोर प्रोसीजर दे रहा हूँ, मैं इनलाइन क्यूरी कर रहा हूँ, जब हमें इनलाइन क्यूरी करनी होगी स्टोर प्रोसीजर नहीं होगा तो इसको यूज़ करेंगे, और ये हमारा स्टोर प्रोसीजर के लिए है, ये मैं पहले भी आपको समझा चुका हूँ। तो होगा क्या कि यहाँ पे सेल्स के अंदर जाके उसको मैच करेगा, और जैसे मैच करता है लाइक की क्यूरी लगाई हुई है, तो लाइक की क्यूरी से उसको मैच करेगा, और क्यूरी लगाने के साथ ही जो है वो रिकॉर्ड उसमें टेक बॉक्स के चेंज इवेंट पे आपकी ग्रेड फिल हो जाएगी। यानी कुछ भी नहीं करना, अब मैंने यहाँ पे कुछ भी नहीं करना, जैसे मैं यहाँ लिख देता हूँ, मैंने कहा आर ई, ये आइटम आ गया, और जैसे मैं इसको क्लिक करूँगा, चाहे मैं टच स्क्रीन है तो हाथ से क्लिक करूँगा, और अगर मैं यहाँ से माउस से तो माउस से क्लिक करूँगा, तो देखा ये आइटम आ गया। मैं पहले आइटम थोड़ा रिमूव कर देता हूँ। अब यहाँ देखिए, जैसे मैं इसको क्लिक कर देता हूँ तो ये आइटम आपका यहाँ पर आ गया। अब जब यहाँ पर आ गया तो फिर इसके बाद अब सारा खेल यहाँ का है। इस टेक बॉक्स के अंदर लाइक की क्यूरी का काम सिर्फ और सिर्फ इस ग्रिड को लेकर आना है, इस ग्रिड के अंदर डेटा को लेकर आना है, तो वो ये कर रहा है, इस ग्रिड पे इस डेटा को लेकर आ रहा है। मैं पहले इसको यूज़ करना चाह रहा था लेकिन बाद में मैंने छोड़ दिया, तो फिर यहाँ पे जो है मैंने इस सिर्फ और सिर्फ इससे ग्रिड को मैं फिल करा रहा हूँ। अब जब ग्रिड फिल हो गई तो फिर जब इस क्यूरी हमने दे दी और ग्रिड लाइक की क्यूरी लगा के हमने फिल कर दी है, तो फिर इसके बाद मैंने क्या किया, इस ग्रिड पे आके इसका सेल क्लिक इवेंट लिया, और इसके सेल क्लिक इवेंट पे मैंने क्या किया कि जो साइड के जो टेक बॉक्सेस हैं, तो आपके इस साइड के टेक बॉक्सेस हैं, उस टेक बॉक्सेस को मैं इसके सेल क्लिक इवेंट से इन टेक बॉक्सेस को फिल कराऊंगा, और यहाँ पे टोटल अमाउंट भी जनरेट कराऊंगा। तो उसके लिए वही एक कोड है, मैंने यहाँ पे जो है वो टेक अपने जो रेफरेंस टेक बॉक्स है उसका नाम दे दिया, यहाँ मेरे अपने ग्रिड के अंदर जो है वो कॉलम के नाम पास कर दिए, फिर सर बैकग्राउंड कलर वगैरह भी दे दिया टोटल क्वांटिटी का, फिर वही मैं चेक करा रहा हूँ, और चेक कराने के बाद उसके मैं टोटल अमाउंट जनरेट करा रहा हूँ, और जनरेट करने के बाद यहाँ पे जो है मैंने वही सारा कोड किया, नहीं कॉपी पेस्ट किया हुआ कोड, वही जो कोड वहाँ समझाया वही सारा कोड यहाँ भी लगाया। पहले मैं इंसर्ट करूँगा टेम्प्रेरी सेल में, फिर जैसे रिकॉर्ड फैच करवाऊँगा, कैट ग्रिड का मेथड यूज़ किया, फिर टोटल अमाउंट जो कैलकुलेट करेगा सम करेगा, जो मैं आपको अभी बता चुका हूँ, वही सारा कोड कॉपी पेस्ट है, कोई नया कोड नहीं है। जो हमने वहाँ पे बार कोड के लिए यूज़ किया था वो मैं यहाँ पे अब ग्रिड के सेल इवेंट पे दे दिया, और इसके बाद यहाँ पे कैलकुलेशन टोटल भी अमाउंट बता देगा। ये बेसिकली क्या कर रहा है कि सारा कोड वही का वही है। अब यहाँ जब पास कर देगा तो इसका मतलब वही काम हो रहा है कि जब मैं इसको सिलेक्ट करूँगा तो ये आपका टोटल अमाउंट उसका टोटल अमाउंट निकालेगा, सम निकालेगा। तो मैंने अभी आपको दिखाया था ये मेथड, तो आप इस पर आके इस देख सकते हैं कि यहाँ मैंने क्या किया, टोटल सिर्फ और सिर्फ टोटल अमाउंट लिया है, इसकी ज़रूरत नहीं है, बता दूँ तो यहाँ मैंने जो है सम किया टोटल प्राइस को, और टोटल प्राइस आपके टेम्परेरी टेबल के अंदर ये रहा। अब देखें टोटल प्राइस ये रहा, ये टोटल प्राइस आ रही है, ये टोटल प्राइस को मैं सम करूँगा, और सम करके जो है मैं वहाँ पास कर दूँगा, बाकी सारा काम वही है। तो इस तरीके से हम यहाँ पे काम करेंगे, और ये जब काम हो जाएगा, जब यहाँ पे आके अमाउंट टोटल अमाउंट आ जाएगी, तो फिर इसके बाद मैंने क्या किया कि मैंने यहाँ पे चेंज पे उसका टैक्स चेंज इवेंट लिया। अब देखिए यहाँ पे जब टोटल अमाउंट पे आ जाएगी तो फिर चेंज पे आके अब मैं इसको डबल क्लिक करके उसका टैक्स चेंज इवेंट लिया, और यहाँ मैंने क्या कर दिया कि टोटल अमाउंट में से माइनस कर दिया जो अमाउंट वो दे रहा है। यानी यहाँ पे अगर फॉर एग्जाम्पल बिल बनता है 800 रुपीज़ का और वो 1000 का नोट दे रहा है, तो यहाँ पे उस चेंज में 1000 लिखेगा, तो इसके इवेंट पे इसमें से यानी टोटल अमाउंट में से मैंने इसमें से टोटल अमाउंट को माइनस कर दिया कि कितने पैसे उसको रिटर्न करने हैं। तो ये इस तरीके से किया कि यहाँ पे जो है मैं पहले तो चेक कर रहा हूँ कि वो आया। अब ऐसा भी ना हो कि अगर एक मिसाल 800 का बिल बन रहा है और वो 600 रुपये दे रहा है और उसमें आज से 600 लिखेगा तो माइनस में नहीं जाना, मैं इसको कंडीशन लगा के मैंने रॉन्ग कर दिया कि अगर वो अमाउंट कम लिख देगा तो उसको सेल नहीं होने देगा, वो आपको यहाँ पर ले आएगा और इसको रिटर्न भी खाली कर देगा, क्योंकि बाई डिफॉल्ट किसी गलती हो सकती है। और अगर वो अमाउंट उससे बड़ी लिखेगा तो फिर यहाँ पे सेल्स टैक्स रिटर्न के अंदर मैं आउटपुट दूंगा कि इसमें से वैल्यू को डेसिमल में कन्वर्ट करके यहाँ से टोटल अमाउंट से माइनस कर दूंगा। तो टैक्स चेंज में अगर 1000 रुपये दिए हैं और बिल बन रहा है 800 रुपये का, तो ये माइनस होकर बन जाएंगे 200 रुपीज़, 200 रुपीज़ के यहाँ पर हमने आउटपुट ले लेंगे और वो यहाँ पर आके मैं शो कर दूंगा रिटर्न में। फिर इसके बाद दूसरा स्टेप है हमारा सेल का, तो कन्फर्म पे आके फिर हम इसको जो है वो सेल करेंगे। तो यहाँ तक जो है वो आप काम करें, और इसके बाद फिर जो है वो मैं नेक्स्ट ट्रेनिंग में आप लोगों को सेल के बारे में बताऊंगा कि हम सेल कैसे करेंगे, और इसको देखते रहें और जितना चाहें देखिए, मैं कुछ नहीं छुपाया, मैं सब काम आपके सामने क्लियर कर रहा हूँ, मैं अपना कोड अपनी वैरायटी मेरी जो भी क्वालिटी है मैं सब शो कर रहा हूँ आपके सामने। कुछ इतना एडवांस नहीं कर रहा हूँ कि आपकी समझ नहीं आए, आपके ऊपर से गुजर जाए, इतना भी एडवांस नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं आपको बिल्कुल जो है वो लिमिटेड भी नहीं कर रहा हूँ।
काम जिस लेवल पे कर रहा हूँ वो भी लेवल पे एक हाई लेवल है, एक प्रोफेशनल लेवल है। आप इसको देखें, अपने आप को प्रोफेशनल बनाएं और उसके बाद जो है आप सफर आउट में जॉब के लिए जाएंगे तो आपके लिए कोई मुश्किल नहीं होगी। उनको एक प्रोफेशनल बंदा ही चाहिए होता है। आप जो है एज ए स्टूडेंट लेवल पे भी अगर जाते हैं लेकिन आपके पास तो आपको ये काम आता है तो फिर जॉब आपके लिए इंशाल्लाह तरह कोई इशू नहीं होगा। तो इसके साथ साथ मेरे साथ काम करें, कोई चीज़ समझ में नहीं आए मुझे पूछें और मेरी रिकॉर्डिंग को स्लो स्लो करके देखा करें, थोड़ा थोड़ा करके देखा करें, साथ साथ काम किया करें। और साथ साथ काम करें, एक दफ़ा आप साथ साथ काम करेंगे दूसरी दफ़ा में आप खुद से काम करें बगैर देखे, तो फिर इस तरह से आपको लॉजिक क्लियर होगी और आपको समझ में आएगा। तो मेरा चैनल पसंद आए तो उसको सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें, कुछ भी पूछना हो मुझसे कमेंट्स करें। और जब तक आपके कमेंट्स आते रहेंगे और आपका इंटरेस्ट रहेगा मैं रिकॉर्डिंग करता रहूँगा। इसमें अब मैं सेल और फिर रिटर्न और समरीज मुझे बनानी है तो इंशाल्लाह तआला मैं इसको जो है वो कल के दिन मैं इसको इंशाल्लाह फाइनल करूँगा, कल एक आध दिन में फाइनल कर दूँगा। तो लेकिन बात सारी ये है कि अगर आप लोगों की तरफ इंटरेस्ट नज़र आया और मुझे कमेंट्स नज़र आए कि आप लोग काम कर रहे हैं तो फिर देन मैं भी जो है अपना टाइम निकाल के और इसके ऊपर काम करूँ। तो ठीक है जी, तो आप कमेंट्स करते रहिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें और साथ साथ जो है मेरे साथ काम करते रहें। ठीक है जी, अल्लाह हाफिज़।